जिनको श्वास रोग की समस्या है या कफ की समस्या बनी रहती है, उनके लिए 100 ग्राम अलसी के बीज धीमी आंच पर भून लें। 50 ग्राम बादाम और 50 ग्राम खसखस, 20 ग्राम धनिया मिलाकर पीस लें। फिर 500 ग्राम शहद मिलाकर भली प्रकार से बोतल में रख लें। प्रयोग करते समय 20 ग्राम मात्रा इसकी लेकर दिन में 3 से 4 बार प्रयोग करें। धीरे धीरे आपकी समस्या दूर होती जाएगी।